आज देखते हैं पानी जीतता है या मोबाइल रिपेयरिंग। Redmi 13 5G पूरा डेड हमारे पास आया था, ना ऑन ना कोई रिस्पॉन्स। मतलब फोन ने जिंदगी से इस्तीफा दे दिया था। लेकिन हमने मदरबोर्ड खोला और बोला, रुक बेटा, अभी तेरी मौत की खबर पक्की नहीं हुई है। एक एक सेक्शन को चेक किया, वाटर डैमेज को ट्रेस किया और आखिरकार मिल गया असली फॉल्ट। अब शुरू हुई हमारी असली रिपेयरिंग। फॉल्ट को रिपेयर किया, बोर्ड लगाया और पावर दिया, और फिर जो हुआ वो देखना। एक ही बार में बूम, Redmi 13 5G ऑन। जिस फोन को पानी ने डेड किया था, उसे रिपेयरिंग ने फिर से जिंदा कर दिया। अगर ऐसी रिपेयरिंग में दम लगता है तो लाइक कर, फॉलो कर ले, क्योंकि यहाँ कहानी डेड से शुरू होती है एंड ऑन पर।